ये बस्ती गुलाम रसूल है। यहाँ पे ये फ्लड आया हुआ है, आप देख सकते हैं मेरे पीछे। तो ये लोग अब फ्लड में घिरे हुए हैं, इनको खाने पीने की और राशन की बेशक ज़रूरत है। तो मैं तमाम सुनने वालों से ये अपील करता हूँ कि लोगों की जितनी हो सके मदद करें। ये हमारा कैमरा में दिखा सकते हैं आपको कि भी ये इनके हालात हैं। ये देखें कितने पानी में घिरे हुए हैं और मुसलसल बारिशों की वजह से पानी रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है। तो जी शुक्रिया, मेहरबानी। आप देख सकते हैं इनके हालात, ये भी इनके हालात देख सकते हैं, सारा पानी में गिर चुका है ये घर। शुक्रिया जी, मेहरबानी।